पहले ही अपने शिशु ड्रैगन को जन्म दे चुके थे। असल में ड्रैगन जो उन्हें छोड़कर अपनी अगली पीढ़ी को बढ़ाने के लिए गए थे, उसने यह भी देखा कि विशाल दांतों वाला ड्रैगन अंडों को पानी में धकेल रहा था। ड्रैगन के अंडे तभी फूटते हैं जब वे फटते हैं और तभी छोटे ड्रैगन बाहर आते हैं। अब उसे समझ आया कि ड्रैगन जू ने इंसानों को नुकसान से बचाने के लिए ही बोको द्वीप छोड़ दिया था। लेकिन अफसोस की बात है कि कौवा का बच्चा यहाँ नहीं था। जाओ गे ड्रैगन के साथ बोको द्वीप वापस उड़ गया। ड्रैगन वापस उड़ गए, कई छोटे ड्रैगन भी वापस ले आया। यह जनजाति को अब तक का सबसे आश्चर्यजनक उपहार हो सकता है, लेकिन केवल जाओ जी ही अपने ड्रैगन के साथ फिर से नहीं मिल पाया। आपने सचमुच एक अद्भुत काम किया है। धन्यवाद। एस्ट्रिड टूथलेस कहाँ गया? मुझे वास्तव में ये बिल्कुल भी पता नहीं है कि क्या हो रहा है। मुझे दंतहीन ये सब कुछ है और मैं इसके बारे में कुछ नहीं कर सकता। हे लड़के,